हेलो गाइस, आज हम अनबॉक्सिंग और रिव्यू करेंगे HP K100 वायर्ड कीबोर्ड का। आप स्क्रीन पे कीबोर्ड देख सकते हैं। इसको मैंने नेहरू प्लेस से ख़रीदा है। इसका मॉडल है K100। ये कीबोर्ड हमें 450 रुपये का मिला है। आप इसका बॉक्स देख सकते हैं, बहुत ही अच्छा है और पैकिंग भी काफ़ी अच्छी है। गाइस, इसका सेटअप बहुत ही आसानी से हो जाता है और ये इंग्लिश कीबोर्ड लेआउट है। आप बॉक्स के पीछे तरफ देख सकते हैं। यह कीबोर्ड बहुत तेज़ है और आरामदायक भी है। यह एक USB कीबोर्ड है। ये प्लग एंड प्ले कीबोर्ड है। इसे बस आपको कंप्यूटर में लगाना है और ये चालू हो जाएगा। इसके लिए हमें कोई ड्राइवर की आवश्यकता नहीं होती है। तो इस तरीके से इसका सेटअप बहुत ही आसान है। इस कीबोर्ड के साथ आपको 3 साल की वारंटी मिलती है। ये विंडोज़ 10, विंडोज़ 11 के लिए कंपैटिबल है। अब मैं बॉक्स को ओपन करके दिखाती हूँ। कीबोर्ड एक सफ़ेद कवर से ढका हुआ है। ये आप कीबोर्ड पूरी तरह से देख सकते हैं। ये देखने में बहुत ही अच्छा लग रहा है और स्टाइलिश भी है। HP का लोगो आप कीबोर्ड पर देख सकते हैं। गाइस, आप देख सकते हैं कीबोर्ड पर सभी अक्षर बहुत ही अच्छे से दिख रहे हैं। आप इसका USB देख सकते हैं और USB केबल की क्वालिटी बहुत ही अच्छी है। केबल की लंबाई भी ठीक ठाक है। कीज बहुत आसानी से प्रेस हो रहे हैं। बहुत ही सॉफ्ट है, ताकत नहीं लगानी पड़ रही है। ये इसका वारंटी कार्ड है। ये मैनुअल है। इसमें कीबोर्ड के बारे में सब कुछ बता रखा है। कीबोर्ड के पीछे दोनों तरफ स्टैंड मिलता है आपको, जिससे आप कीबोर्ड की हाइट को एडजस्ट कर सकते हैं। कीबोर्ड को मैंने कंप्यूटर में लगा दिया है। इसमें हमें 3 LED लाइट मिलती है, आप देख सकते हैं। तो गाइस, कुल मिला के कीबोर्ड बहुत ही बढ़िया है। आप भी इसे ख़रीद सकते हैं। तो गाइस, 450 रुपये में बहुत ही बढ़िया कीबोर्ड है। तो ये था पूरा वीडियो HP कीबोर्ड के बारे में। गाइस, इसी तरीके की और वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियोस को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग। थैंक यू।